भाई गजब। इश्क हो गया था मुझे अपने आप से। जब भी अपने आप को दर्पण में देखता था, तुम ही तो दिखाई देती थी मुझे। पहली बार तुम्हारी कसक तुम्हारे दिल के मुहाने तक ले आई थी मुझे, और आज तक मैं अपनी चौखट वापस नहीं आ पाया। प्यार का एहसास तुमसे कैसे साझा करता। दिल के किसी कोने में हुक सी उठ जाया करती थी। तुम क्या सोचोगी? लोगों को हमेशा कहते सुना था कि मन की बात पहली बार में कह देनी चाहिए, जिसको भी आप पसंद करते हो। सर्दियों की कड़कड़ाती ठंड में सुबह सुबह तुम्हारा इंतजार करना पेड़ के नीचे, और तुम्हारा जरा सा ही देर से आना। ऐसा लगता था दिल की धड़कन अब रुक सी जाएगी, जैसे थक सी गई हो चलते चलते तुम्हारे इंतजार में। और तुम्हें देखते ही तुम में समा जाने को दिल बाहर निकलने को आतुर हो उठता था। नसों की धमनियों में खून इतनी तेज बहने लगता था जैसे भरी सर्दियों में प्रचंड गर्मी का तूफान आ गया हो। तुम्हारी बड़ी बड़ी आंखों की पुतलियों का शर्म से झुक जाना, जैसे पेड़ में लगे पीले फूलों से टहनी झुक गई हो। तुम्हारा बस सामने से गुजर जाना, जैसे अगले 24 घंटों तक मुझे अपने आप को जिंदा रखने के लिए काफी होता था। बात तो बहुत दूर की बात थी। बसंत आने में अभी बहुत समय बाकी था। तुम्हारे मुलायम कोमल हाथ की उंगलियां अपने केसों की लताओं को ऐसे समेटती थी जैसे सितार के तारों को छेड़ती रागनी पैदा कर रही हूं। तुम्हारा कनखियों से मुझे देखना ही मुझे ऐसा मदहोश कर जाया करता था, जैसे मैं खाने की मदिरा के आखिरी बूंद से सराबोर हो गया हूं। उस समय की उन्मत्ता को मैं आज भी महसूस करता हूं। वक्त बेवक्त जहन में तुम्हारा ख्याल आते ही मेरे कदम बेवजह न चाहते हुए भी उस पेड़ की तलाश में निकल पड़ते हैं जो काफी समय पहले काट दिया गया था। बालों में अब चांदी की चमक गहराने को आतुर है। बस समय ही तो गुजरा है, मन तो अब भी वैसा ही है। आज भी तुमको वहां से गुजरते देखना चाहता हूं। केस संवारती तुम्हारी उंगलियों की रागनी को सुनना चाहता हूं, पर वो कटा हुआ पेड़ वापस से जोड़ नहीं पा रहा हूं। जिस दिन भी जुड़ जाएगा तुम्हें आना होगा। मैं वहीं इंतजार करता